नमस्कार अपने आरम्भ करिछे आसाम टॉक्स डिजिटल मैके जमान चौधरी लालू प्रसाद यादव नब्बे दशक भारत राजनीति एगराकी बरेण्य राजनीतिविद लालू प्रसाद यादव बिहारर प्राक्तन मुख्यमंत्री आर जे डी दलर मुरब्बी तथा प्राक्तन केन्द्रीय रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव और लालू प्रसाद यादव विगत बहु बसर कारबा खाती जेल बंदी और जार बे 2019 सन देशों साधारण निर्वाचन प्रचार अभियान अंशग्रहण वंचित केवल इमान नगत बिहार विधानसभा निर्वाचन प्रचार अभियान अंशग्रहण करा लालू प्रसाद यादव और इतिहास प्रथम बारे आर जे डर मुरब्बीगढ़ देशों दो गुतवपूर्ण निर्वाचन प्रचार अभियान अंशग्रहण वंचित हबलगिया शेहतिया को लालू प्रसाद यादव जमीन मुक्ति लाभ कर और आज दिन एन विशाल जनसभा सम्बोधन कर सुदीर्घ छबर अंत लालू प्रसाद यादव एक विशाल जनसभा सम्बोधन करणहुंकार दी तार समान टालक कब लगे यह मुहूर्त बिहार लालू प्रसाद यादव जेलर पर मुक्ति लाभ कर मुहूर्त कपनी तुलिसे यह मुहूर्त गुतवपूर्ण खबर तो दर्शक जाना विचार सुदीर्घ छबर पाशत जनतार सम्मुखत लालू प्रसाद यादव बिहार तारापुर विधानसभा समष्टिर उपनिर्वाचन प्रचार लालू यादव और लालू यादवक चाबले भीड़ करिछे हजार हजार जनताय दीर्घ समय जेलत बंदी हो आसिल लालू प्रसाद यादव यह मुहूर्त गुरुत्वपूर्ण खबर तो जानाइछो सुदीर्घ छबर पाशत जनतार सम्मुखत लालू प्रसाद यादव और बिहार तारापुर विधानसभा समष्टिर उपनिर्वाचन प्रचार अंशग्रहण लालू यादव और लालू यादवक चाबले भीड़ करिछे हजार हजार जनताय दीर्घ समय जेल बंदी हो आसिल लालू प्रसाद यादव এই মুহূর্তত এই গুরুত্বপূর্ণ খবর আপনাদের জানাম তার সমান্তরালকৈ লালু প্রসাদ যাদবর এই বিশেষ যখন বিশাল জনসভাক তেও সম্বোধন করে আছে সেই জনসভাত আপনাদের কোনপতিয়া সম্প্রসারণের জৰিয়তে আমি বিহারের পৰা কি আপনাদের দেখুৱাৰ চেষ্টা করিম সেই বিশাল জনসভাত লালু প্রসাদ যাদবে সুদীর্ঘ ছবছৰৰ অন্তত কি মন্তব্য করে কিদৰে তেও টার্গেট করে বিরোধীক সেয়া এই মুহূর্তত আমি আপনাদের কোনপতিয়া সম্প্রসারণের জৰিয়তে আপোনালোকক জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিম কিন্তু তাৰ পূৰ্বে আপোনালোকক জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিব বিচাৰিম যে লালু প্ৰসাদ যাদৱ আসলতে কোনকেইটা গুছৰত তেও কাৰাবাস খাটিবলগীয়া হৈছিল দীৰ্ঘ সময়ৰ পৰা তেও যেতিয়া কাৰাবাস খাটি আছিল তেও জেলত বন্দী হৈ আছিল গতিকে কোনকেইটা গুছৰত তেও কাৰাবাস খাটি আছিল এই মুহূৰ্তত গ্ৰাফিক্সৰ জৰিয়তে কি আপোনালোকক দেখুৱাৰ চেষ্টা কৰিছো কি গুছৰতে অভিযুক্ত আছিল লালু প্রসাদ যাদব এই মুহূর্তে আপোনালোকক জনোৱাৰ চেষ্টা কৰিছো এক নম্বৰ সাইবাসা কুখাগার কেলেংকারি সাইবাসা কুখাগার কেলেংকারিত অভিযুক্ত বিহারৰ প্ৰাক্তন মুখ্যমন্ত্রী গৰাকী আৰু লালুৰ বিৰুদ্ধে 37.7 কোটি টকা অবৈধভাৱে উলিয়াই অনাৰ অভিযোগ এই কেলেংকারিত আৰু লালু দোষী সাব্যস্ত কৰিছে আদালতে 5 বছৰৰ জেল ঘোষণা কৰিছে ৰায় প্ৰদান কৰিছে কিন্তু বৰ্তমান লালু প্রসাদ যাদব জামিনত আছে দুই নম্বৰত আছে দেৱঘৰ কুখাগাৰ কেলেংকারি দুই নম্বৰত আছে দেৱঘৰ কুখাগাৰ কেলেংকারি আৰু লালুৰ বিৰুদ্ধে 18.53 লাখ টকা অবৈধভাৱে উলিয়াই অনাৰ অভিযোগ আছিল আৰু আদালতত এই অভিযোগ সাব্যস্ত হৈছিল আৰু 3.6 বছৰৰ জেল আৰু 5 লাখ টকাৰ জৰিমনা হৈছিল কিন্তু বৰ্তমান লালু জামিনত আছে তিনি নম্বৰত আছে আকৌ সাইবাসা কুখাগাৰ কেলেংকারি সাইবাসা কুখাগাৰ কেলেংকারি আন এটা গোচৰ আছিলে আৰু সেই গোচৰত লালুৰ বিৰুদ্ধে 33.67 কোটি টকা অবৈধভাৱে উলিয়াই অনাৰ অভিযোগ আছিলে আৰু আদালতত এই অভিযোগ প্ৰমাণ হৈছিলে লালু দোষী সাব্যস্ত হৈছিলে আৰু 5 বছৰৰ জেল হৈছিলে কিন্তু বৰ্তমান লালু প্ৰসাদ যাদৱ জামিনত আছে তাৰ সমান্তৰালকৈ 4 নম্বৰত আছে দুমকা কুখাগাৰ কেলেংকারি দুমকা কুখাগাৰ কেলেংকারিত লালুৰ বিৰুদ্ধে অভিযোগ আছিল 3.13 কোটি টকা অবৈধভাৱে উলিয়াই অনাৰ অভিযোগ আছিল আৰু আদালতত এই অভিযোগো সাব্যস্ত হৈছিল দোষী সাব্যস্ত হৈছিল আৰু দুটা পৃথক পৃথক ধাৰাত 7.7 বছৰৰ জেল হৈছিল আৰু বৰ্তমান লালু জামিনত আছে আমি ইতিমধ্যে আপোনালোকক জনালোঁ যে লালু আচলতে কোনকেইটা গোচৰত লালু প্ৰসাদ যাদৱক জেল যাবলগীয়া হৈছিল কোনকেইটা গোচৰত তেওঁ কাৰাবাস খাটিবলগীয়া হৈছে কোনকেইটা গোচৰত তেওঁ দোষী সাব্যস্ত হৈছে আৰু কাৰ কোনকেইটা গোচৰৰ বাবে আচলতে লালু প্ৰসাদ যাদৱে দুটাকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ নিৰ্বাচনত তেওঁ অংশগ্ৰহণ কৰিব পৰা নাছিল আমি আপোনালোকক কিয়া গ্ৰাফিক্সৰ জৰিয়তে বুজোৱাৰ চেষ্টা কৰিলোঁ এই মুহূৰ্তত কিছু দৃশ্যাংশ আমি দেখুৱাৰ চেষ্টা কৰিম প্ৰথমে লালুৱে আজি যিহেতু এখন বিশাল জনসভাক এই মুহূৰ্তত তাৰাপুৰত সম্বোধন কৰিছে সেই বিশাল জনসভাত লালুক
এই মুহূর্তত সাবলৈ লাখ লাখ লোক তাত ভিড় করা পরিলক্ষিত হয়েছে। আর মই ইতিমধ্যে উল্লেখ করেছো সুদীর্ঘ ছবছরের অন্তত লালু প্রসাদ যাদবে জনসভা সম্বোধন করেছে। আর বিহারের প্রাক্তন উপ মুখ্যমন্ত্রী লালুর পুত্র তেজস্বী যাদব আছে এই মুহূর্তত, আমি দেখার চেষ্টা করেছো সেই বিশাল জনসভা যনসভাত এই মুহূর্তত লালু প্রসাদ যাদবে অংশগ্রহণ করেছে। আর বিহারের উপনির্বাচন যেহেতু দুটাক সমষ্টিত অনুষ্ঠিত হয়ে আছে, তারাপুর বিধানসভা সমষ্টির উপনির্বাচনত আর জে ডির প্রার্থীর হয়ে এই মুহূর্তত লালু প্রসাদ যাদবে নির্বাচনী প্রচারত অংশগ্রহণ করেছে। তার পূর্বে তেজস্বী যাদবে উল্লেখ করেছে যে পিতৃর স্বাস্থ্যর অবস্থা খুব বেশি ভাল নহয়, কিন্তু তথাপিও জনতার মাজলে যাব বিচাৰিছে, জনতার সন্মুখত গৈ নিজের কথা কব বিচাৰিছে, যার বাবে স্বাস্থ্যর অবনতি হওয়া সত্ত্বেও লালু প্রসাদ যাদবে সুদীর্ঘ ছবছরের অন্তত এই মুহূর্তত বিশাল জনসভা সম্বোধন করেছে। আমি আপনাদের পুনপটিয়া সম্প্রচারণের বাবে লৈ যাব বিচাৰিছো পুনে পুনে সেই বিশাল জনসভালে। माताएं बहने और हमारे सभी नौजवान युवा साथी, आप सब लोगों का इस चुनावी और ऐतिहासिक जनसभा में स्वागत करते हैं और धन्यवाद देने के काम करते हैं। आज बड़ी खुशी की बात है कि आज हमारे बीच आप सबों के नेता, गरीबों के मसीहा, संवाद कर रहे तो तारापुर है। और आप सब लोग जानते हैं उपचुनाव होने जा रहा है, और आप सब लोगों से हम सब लोग अपील करने आए हैं कि एक एक वोट जो है लालटे अरुण शाह जी को जिताने का काम करें और लालू जी के हाथ को मजबूत करें। चुपचाप दोनों हाथ उठा करके सब लोग बताइए, चुपचाप चुपचाप चुपचाप। चोर दरवाजे वाले मुख्यमंत्री साहब कल आए हुए थे, आप सब लोग छात्रों को नीतीश जी ने जो कैद किया है, सलाखों के पीछे भेजने का काम किया है, उनको अविलंब जेल से छोड़ने का काम करें। हम ज्यादा समय नहीं लेंगे, आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू जी को भी आप लोगों के समक्ष बात रखनी है। सभी लोगों से कहेंगे शांति से, तबीयत इतना ठीक नहीं है, लेकिन ये आप लोगों का प्यार है जो लालू जी को खींच रहा है। तो भाई लालू जी आएंगे तो शांति से सुनिएगा कि नहीं सुनिएगा। तो हम ज्यादा समय नहीं लेंगे, लेकिन ये लड़ाई जो है जनता और सरकार के बीच हो गई है। अब ये जनता और सरकार के बीच है, इसलिए आप सब लोगों को कहेंगे होशियारी से काम कीजिएगा। ये प्रशासन में भी कुछ लोग होंगे जो आप लोगों को बूथ पे वोट देने से रोकने का काम करेंगे, गड़बड़ी करने का काम करेंगे। आजकल तो सब लोगों के हाथ में मोबाइल फोन हो गया है। अरे मोबाइल फोन है कि नहीं है? जहां कोई गड़बड़ी करेगा वही रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया पे डालने का काम कीजिए।
अब तो जहां है वहीं से आप हटने वाले हैं। कोई काम नहीं किया, बेरोजगारी से लेकर के इनके राज में सब रेलवे बेच दिया, सब रेलवे रेल भी किया, जहाज भी किया, एफसीआई सब बिक गया, नौकरी कहां मिलेगा बोलो। ये बोलेगा कि हम तो दे दिया निजी क्षेत्र में, अरे फार्म पर चढ़ोगे तो निजी क्षेत्र का जो लेने वाला है अदानी वाला है, 50-50 हजार रुपया पहले फार्म का टिकट लेगा, मनमानी वसूली करेगा। लालू राज में ऐसा नहीं था, हमने हर बजट में रेलवे बजट में भाड़ा घटाते गए थे, और घटाने के साथ ही साथ 60 हजार करोड़ का सरप्लस बनी हमने कमा के दिया था, 60 हजार करोड़। अभी रेलवे को तो बता दिया, बर्बाद कर दिया। रेलवे में चलिए न कहीं चादर है, न पानी है, न बिछाना है, अपना लेके जाइए। रेल हमारा बोलते थे कि जर्सी गाय है, इस गाय को पालना पोसना, इसी में नौकरी रोजगार सबको मिलेगा। इसे तो हाथ झाड़ के भाग गए नरेंद्र मोदी, कहा था नरेंद्र मोदी ने कि हमको बैठाओ, हमको बैठाओ, 30 रंग से हम लाएंगे रुपया। अब 15-15 हजार सब लोग अब देंगे, लोग खाता खोलवा लिया, सब गांव गांव में खाता खोलवा लिया, रेशन भी निकला, दाल सब्जी गया, कोई भी कहीं काम नहीं, रोजगार नहीं। और तेजस्वी यादव को आपने जिता दिया था, सरकार दे दिया था, तेजस्वी यादव को बिहार की जनता ने मुख्यमंत्री बना दिया था, लेकिन नीतीश कुमार ने गंदी वाला बेमानी करके 8 वर्ष झोलू को घटा दिया। हम जेल में थे, मैं बाहर रहता तो उनकी हिम्मत नहीं थी, ये सब चोरी कर लगातार आपके बीच में रहूंगा, आपके संघर्ष में रहूंगा। लड़ाई हम लोग को लड़ना है, आप यहां से जिताइए, साहू जी को, अरुण साहू को, और हम आप सभी लोग इलाका में आपको जानते हैं, हमने अनुमंडल बनाया था तारापुर को, खेती आप बंबर को ब्लॉक बनाया था, तारापुर का अनुमंडल, खड़गपुर का अनुमंडल हम बनाए थे, सरगंज को प्रखंड, सरकार को भागलपुर को कमिश्नरी, मुंगेर को कमिश्नरी, आपके दरवाजा पर सरकार को हमने भेजा। हम लोग सब लोग एकजुट होकर के, हम जानते हैं आपकी एकता के, आपके साहस को, आपके हिम्मत को, हम सुनेंगे 2 तारीख का रिजल्ट, तारापुर में कितना वोट से आप जीत कराते हैं। ये जो जदयू का उम्मीदवार जो खड़ा है, सुनते हैं बम कांड में चेकुरी है, बम कांड में बम फेंकने वाला, बम चढ़ेगा गोला जीतेगा भाई भोला लालू यादव जीतेगा, बम का डराते हो खबर लाल, अगर ये किसी को जगह आया कोई भी तो नीतीश कुमार के सरकार का हमें कहा कि विसर्जन हुआ है, विसर्जन का मतलब बोल दिया कि हमको मारने के लिए बोल रहा है लालू जगह, बोला कि आगे हमको गोली मार दे, गोली मार दे बोलते हैं नीतीश, हम कहा कि तुमको गोली मारेंगे तुम अपने मर जाओगे, उनको हम बनाए थे, बहुमत हमारा था, तेजस्वी का ताकत आरजेडी का बेसी मेरे था, नीतीश कुमार का कम था, लेकिन हमने नीतीश को बना दिया मुख्यमंत्री, हम लोगों ने कि नहीं जाओ तुम एक तो तिलक लगाते हैं, लेकिन आदमी काम का नहीं निकला, काम का नहीं निकला। अभी सब दारू अभी सब बंद हुआ, घरे घरे दारू जा रहा है, थानेदार जो जब्त करता है शराब मलखाना में, सुनो ना
पता नहीं तो पूछा गया क्या हुआ दारू, तो सब चूहा दारू पी गया, दारू पी गया, घर में टूटता है बांध तो करता बांध में छेद कर दिया। ये कोई काम का लोग नहीं है, बेकार का काम है, बात बना हुआ है। सभी महिलाओं को सभी लोगों को एकजुट होकर के हम एक समान सबको देखेंगे। और ये अरुण साहब को जिताइए और हमारा को पूरा विश्वास है हम सब। हाँ बोले थे कि मिट्टी में मिल जाऊंगा, अब बस सुन लो ना, कोई मिट्टी में मिल जाऊंगा बोलते थे नीतीश कुमार, भाजपा में नहीं जाऊंगा। अब भाजपा में गए हैं, डबल इंजन है ये सिम का इंजन है, बीजेपी डीजल वाला इंजन है, वो इधर खींच रहा है, वो उधर खींच रहा है। कहा नीतीश कुमार ने कि विशेष राज का दर्जा दो भी पार्टी देगा, हम उसके साथ चले जाएंगे। नहीं दिया बीजेपी ने, भारतीय जनता पार्टी ने, फिर कहा गया भाई उनके साथ में और जो हट के लड़ता समझते हैं हम लोग, बड़ी लड़ाई हमको जातीय जनगणना में लड़ाई लड़ना है, जातीय जनगणना, जातीय जनगणना का लड़ाई अभी हमको छेड़ना है चारों तरफ। जातीय जनगणना में तमाम पिछड़ावल अगतन पिछड़ावल शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब इनका संख्या बढ़ा है, लोगों का सबका बढ़ा है, तो जनसंख्या के आधार पर आपको नौकरी रोजगार मिलेगा, आपका बढ़ जाएगा। ये सब लोग जानता है, इसे आनाकानी कर रहा है, लगातार हम हवा देते रहे हैं लोगों को कि आपको जाते जनगणना का थोड़ा हो, सांप का, छुछुंदर का, बाघ का, बाघिन का, बंदर का, बंदरी का गिनती कराते हो, आदमी का गिनती क्यों नहीं करा रहा, गिनती करो, सभी जातियों में सब जातियां गिनती कर लो ना भाई, कौन कस्टम है। ये लड़ाई हमको कभी लड़ना है, आप भूलिए एक एक वोट दीजिएगा तो हाथ उठा के कहिए सब।